Hey Ben. Jay, you need to... चलिए हमें बेनी ने बुलाया तो वहाँ पे चलने का हमें कोई गाड़ी वक्त आने पर गाड़ी मिलती नहीं, जब वक्त चाहिए अगर नहीं रहता वक्त तब भर भर के गाड़ी आती। लैम्बोर्गिनी मिल जाएगी फ्री में ऐसे पड़ी हुई, ऐसा होता है मेरे साथ। ऐसे मैं ही गाड़ी का क्या हुआ, हम लोग ने जो गाड़ी थी ना लिमोसी वो खरीद ली है, हम लोग उसको डिलीवरी करवा देंगे हम अपने घर तक। तो चलिए अभी हमारे मिशन पे ध्यान देते हुए चलते हैं। फ्रैंक की जो टेरिटरी है ना उस पर कुछ अलग वाले अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर कब्जा करना चाहते, तो उन्होंने अपने जो और थे ना गुंडे सुपारी देने वाले वो भेजे फ्रैंक बेनी को मारने के लिए। तो बेनी ने मुझे कॉल करके बुलाया है ताकि मैं उसकी जान बचा सकूं और फ्रैंक की एक बिल्डिंग जो है उसकी मेन बिल्डिंग उस प्रॉपर्टी को बचा सकूं। इसकी वजह से ताकि मुझको 3 डायमंड मिल जाएंगे और फ्रैंक की टेरिटरी बच जाएगी। वो देखो वो सामने से आ रहा है। अब पीछे से आएंगे वो लोग। Here comes some more! How many are there? और कितने? I think we did it! We did it! Yeah! Go us! Glad I could help. Thanks, Jason. Seriously. Couldn't have done it without you. Frank's lucky to have a guy like you, Benny. I don't know about that. Anyway, I gotta clean this mess up. See you around. चलिए तो हम ऐड देखते हैं। फ्री प्राइसेस अवेलेबल। मुझे 10 डायमंड चाहिए, नहीं तो 50,000 वो भी नहीं कर सकते। सारे ऐड खा गए क्या लोग। चलो दूसरे मिशन पे चलते हैं। यहीं से बहुत इजी मिशन था। ये क्या हो गया। तो चलते हैं किडनैप गैंग मेंबर एंड ओके। किसी गैंग मेंबर को किडनैप करना है और उसको जिंदा छोड़ना है फ्रैंक के पास। चलो चलते हैं फ्रैंक के पास। सब कुछ कांड उसका इंडस्ट्रियल एरिया में ही होता है क्या? गाड़ी दे दो, मोटी गाड़ी लेके जाऊंगा इससे। चल निकल चल। तो चलो वैसे इसके बाद जो आने वाला पार्ट है ये इस सीरीज़ का लास्ट पार्ट होगा। अगर आपको ये सीरीज़ ख़त्म नहीं करवानी तो मुझे लाइक एम रखा है मैंने 20 लाइक का 20 लाइक का लाइक एम रखा है। 20 नहीं 10 लाइक का लाइक एम रखा है, तो उसको कंप्लीट करवा दीजिए। उसके बाद अगर आपने 10 लाइक कंप्लीट करवा दिए तो मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूँगा।
अगर आपने 10 लाइक्स नहीं करवाए तो मैं नए गेम की सीरीज स्टार्ट करूँगा जिसका नाम है गैंगस्टर रियो। आप प्ले स्टोर पर जाकर चेकआउट कर सकते हो, वहाँ पर पेड वर्जन मिलेगा। तो मैं वो डाउनलोड करने वाला हूँ और इसकी सीरीज़ कंटिन्यू करने वाला हूँ। सब उड़ गए। कौन है, कौन से गैंग मेंबर को? He's with friends! Take him out! अपने वाली बंदूक निकाल। Feel bad about it. Must have hurt. सबको मार दिया। Oh, shit! Door open. Now I'm out in the street and I'm feeling hungry. इसको पकड़ना I turn पड़ेगा। left. I turn right. I see you. And guns. Try to get away, but guess what? I'm 600 अरे pounds हमने of अपनी meat. राइफल क्यों इक्विप नहीं की I है? tear into you. It's gonna take राइफल a इक्विप long क्यों time नहीं to की put है? it back together again. Oh, your HMO doesn't cover tiger attacks? That's a shame. If you had Tangier's tiger coverage, you'd be good to go. Subject to terms, conditions, and तू पहले आ जा, existing tiger rules. तू भी आ जा भाई। So it's Vegas, baby. Tigers aren't चलो everywhere, हम but they शॉट could be कर anywhere. So go prepared. Go तो बंदा Tangier. निकला। लैम्बोर्गिनी फरारी होनी चाहिए थी। ये क्या चीज़ है? 87-8. You've seen them tame tigers. You've seen them dance with bears. मैं पकड़ But you've पाऊंगा। never seen anything like this. Each बहुत tiger दूर है। tells his biggest show yet. बस हट जाना भाई। Don't miss the spectacle. Don't miss the danger. Don't miss shark or rain. लेकिन उसको पकड़ूंगा कैसे? पकड़ भी लूंगा तो कैसे मारूंगा उसको? ये लोग जो आ जा रहे हैं। गया, वो भाग गया। गया चेक पॉइंट से वापस आ गया। आती रहती है, बहुत बड़ी बड़ी बड़ा काटते हैं लोग। देखो, एक क्लिक करने पर डायरेक्ट प्ले स्टोर खोल डालते हैं। देख रहे हो? एक मुझे अपनी राइफल इक्विप करनी है। अब और खोलो। मैंने अपनी राइफल नहीं ली है। राइफल इक्विप नहीं की तो उसको मार कैसे पाऊंगा?
रिक्वेस्ट। एक तो मेडिकेट रखो भाई। अब मिशन स्टार्ट करते हैं। देखो ऐड पे ऐड। तो दोस्तों मैंने क्या सोचा है कि गुडमैन का करते हैं हम काम। अभी फ्रैंक का थोड़ा लिए छोड़ देते हैं और फ्रैंक को थोड़ी देर के लिए काम बाद में करेंगे हम। सबसे पहले गुडमैन का काम कर लेते हैं हम। तो हम गुडमैन के यहाँ पहुँच गए। हम उसने बोला कि रेस होने वाली बोट की। मुझको तो बिल्कुल भी बोट चलानी नहीं आती ठीक से। पहुँच गए, चलो। मुझको तो बिल्कुल भी बोट नहीं चलाना आता। ये लल्लुए लोग रहेंगे। वाह, अचीवमेंट बन गया। आई एम ग्रेटेड बोट्स। मुझको तो बोट चलाना आता ही नहीं। अच्छा, अब ऐड नहीं दे रहे। अब ऐड देना ही नहीं है इनको। क्या है? चलो, गुडमैन ने कम से कम एक तो अच्छा काम किया। अच्छा काम नहीं, कांड किया। कम से कम अपने घर वाले तो एरिया में पहुंचा दिया। अपने घर वाले एरिया में पहुंचा दिया हमको। ये हमारा घर तो नहीं है, पता है मुझको, लेकिन घर बहुत, ये घर भी बहुत तगड़ा है यार। किसका घर है? गाड़ी भी पार्क है। घर देख रहे हो, लेकिन अपने को जरूरत नहीं है। अपने पास तो इससे भी अच्छा घर है, पता है ना। अमीरी देखो यार इन लोग के। देखो स्कूटर पे घूम रहा है। अमीरी देखो, अमीरी देख रहे हो? देखो बुलेट कार लेके चल। इसको मैं बुलेट कार बोलता हूँ। जो ग्रीन वाले कार है ना, आ गए हमारे घर पीछे से। ये किसका घर है यार? खतरनाक। तो चलो चलते हैं। मुझे एक स्टोरर मिली है, इसको हम लोग बेच के आएंगे तो बहुत ही पैसा कमाएंगे। अच्छा, गैलेपिनो को बेचने से ज़्यादा पैसा होता है कि स्टोरर? भाई गैलेपिनो को देखता हूँ, रुको। रुक जा भाई।
क्या चीज़ है भाई? क्या मिर्गी का दौरा पड़ गया? देखो I'm representing 24 women in a class action lawsuit against you for offenses that include statutory rape and over $130,000 of unpaid child support. Mr. Castle. आज थोड़ा पता नहीं लैगी फील हो रहा है गेम में। Bollocks. We'll be back in a moment. हमें पता नहीं अचानक से लैगी फील हो रहा है। अभी बंद हो गया। चलो बेच देते। अभी देखना ऐड नहीं देंगे। हाँ फालतू में भर भर के ऐड देंगे। इन लोगों के पास मूवी बक्स होते हैं। देखो पूरा ना अब नहीं है इनके पास ऐड। इधर पार्किंग करते तो गाड़ी गायब हो जाती है। चलो देखेंगे हम जब हमारे पास मूवी बक्स आएंगे तो इसको बेचेंगे। तो चलो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखना, अपने फैमिली का भी ख्याल रखना। नीचे निकलते वक्त मास्क ज़रूर पहनना। और तब तक के लिए बाय बाय। मिलते हैं हम अगली वीडियो में। रुको रुको एक गोली तो चलाने दो।